ये बंदे दूसरे थे भाई, वो लोग तो चले गए ऐसा लग रहा है। नहीं, एक और गाड़ी आई। तो उसके गांड के टाके भी ढीले हो जाएंगे, पता है गाड़ी को बुलेट बना दी, गाड़ी को आवाज होती है जो साउंड कर रही है पूरे जंगल में पूरी होगी। यहाँ थोड़ा शेर भी होगा तो उसकी गान पड़ गई होगी, कौन आ रहा था बड़ा मन बनाते हुए।